नमस्ते। नमस्ते, वेलकम टू हैप्पीनेस योगा। आज हम अस्थमा के बारे में बात करेंगे। क्यों सर? अस्थमा जो है वो एक श्वसन तंत्र से आधारित बीमारी है, श्वसन तंत्र से रिलेटेड एक बीमारी है। अस्थमा के जैसी और भी कई सारी एलर्जीज होती है, जैसे कि ब्रोंकाइटिस है, न्यूमोनिया है, ट्यूबरकुलोसिस जिसको हम टीबी बोलते हैं, साइनसाइटिस है, टॉन्सिलाइटिस है। ये सारी बीमारियां जो है वो हमारे श्वसन तंत्र से साथ जुड़ी हुई बीमारियां हैं। अस्थमा जो है वो एक नॉन क्यूरेबल डिसीज़ नहीं है, इसके हम आराम से इसके ऊपर हम मुक्ति पा सकते हैं यदि शुरुआती तबक्के से ही हम जागृत बन के रहें। यदि हम इसके ऊपर काम करें, जागरूकता से इसका इलाज करें, तो हम अस्थमा से अवश्य ही मुक्ति पा सकते हैं। वैसे देखा जाए तो श्वसन तंत्र के रिलेटेड बहुत सारी बीमारियां होती है। जैसे किसी को धूल मिट्टी की एलर्जी है, किसी को अगर फ्राई करते हैं किसी तो उसकी एलर्जी है, किसी को परफ्यूम की एलर्जी है। वैसे वेस्टर्न कंट्रीज में भी आप देखो तो श्वसन तंत्र से रिलेटेड बहुत सारी बीमारियां, एलर्जीज हो जाती है। जैसे वहाँ पे भी चिक पिक जो हम छोले खाते हैं उसकी भी कई लोगों को एलर्जी होती है। किसी को पीनट्स की एलर्जी होती है, किसी को जो तल होते हैं उसकी एलर्जी होती है, किसी को ऐसा हो जाता है कि जैसे ही सीजन चेंज हुआ और वो हवा में परागरज उड़ने लगा तो उसकी एलर्जी हो जाती है। भाई ऐसी एलर्जी होने से क्या होगा? तो जैसे ही हमारी आंखें एकदम से लाल हो जाएंगी, नाक में से पानी बह जाएगा, खांसी हो जाएगी। भाई ये क्यों होता है सर? देखो, ऐसे क्या होता है कि जब हम सांस लेते हैं तो फ्रेश एयर हमारे नेसल पैसेज के थ्रू, ब्रोंकियल ट्यूब के थ्रू पास होती है, हमारे फेफड़ों तक, लंग्स तक पहुंचती है। अब लंग्स के अंदर छोटे छोटे प्रकोष्ठ है, आल्वियोलाइज है, वहाँ पर ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसफर होता है। अशुद्ध रक्त आता है, उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड फेफड़ों में आता है, फेफड़ों में से ऑक्सीजन हमारे ब्लड को मिलता है, वही ऑक्सीजन हमारे शरीर के सारे कोशों तक पहुँचती है। अब क्या होता है, कई बार हम बहुत सारी जॉगिंग करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, रनिंग करते हैं, स्विमिंग करते हैं, हार्ड फिजिकल वर्कआउट करते हैं, उस वक्त हमारी सांस फूल जाती है, हमारे शरीर को अधिक मात्रा में ऑक्सीजन की ज़रूरत रहती है। लेकिन साथ ही साथ उस वक्त हमारी जो ब्रोंकियल ट्यूब है, जो हमारी श्वसन नलिका है, उसके अंदर संकोचन होता है, कई बार विस्तरण भी होता है, एक्सपांशन कॉन्ट्रैक्शन होता रहता है। अस्थमेटिक जो पेशेंट्स होते हैं उसमें जो ब्रोंकियल ट्यूब है वो नैरो होने की वजह से शरीर को अच्छी मात्रा में ऑक्सीजन प्राप्त नहीं होता है। तो क्या होता है, फिर वो घुटन महसूस करते हैं, सफोकेशन होता है, कई बार बेहोशी तक हो जाते हैं। देखिए, अस्थमा यदि शुरुआती तबक्के से हम इसके ऊपर जागरूकता से काम करें तो इससे मुक्ति पा सकते हैं। कुछ नहीं करना, सिंपल सा है, मेडिकल एडवाइस दीजिए, डॉक्टर्स एडवाइस दीजिए, कुछ मेडिकेशंस कीजिए, जो डाइट है उसके ऊपर कुछ ध्यान दीजिए और कुछ थोड़ा बहुत योगाभ्यास कीजिए। योग ऋषियों का दिया हुआ बहुत अमोघ शस्त्र है, बहुत सारे वरदान है, कुछ प्राणायाम, कुछ आसन और कुछ क्रिया यदि हम नियमितता से करते हैं, रेगुलरली, तो हम इस बीमारी से अवश्य ही मुक्ति पा सकते हैं, इसके ऊपर हम कंट्रोल पा सकते हैं। कुछ प्राणायाम जो हमें फ़ायदा पहुंचाते हैं वो है ओमकार और उज्जयी। उज्जयी प्राणायाम, जिसको विक्टोरिया ब्रेथ भी कहा जाता है या ओशियंस ब्रेथ भी कहा जाता है, बहुत ही फायदेमंद प्राणायाम है, अस्थमा को हमेशा के लिए दूर भगाता है। देखिए, शुरुआत में ओमकार कर सकते हैं, उज्जयी कर सकते हैं, दो और प्राणायाम जो हमें और अच्छे फायदे पहुंचाएंगे, जिसका नाम है कपालभाति और भस्त्रिका। लेकिन कपालभाति और भस्त्रिका तब नहीं कर सकते जब हमारा रोग चरम सीमा में हो, सीवियर कंडीशन में हो। कुछ आसन है, कुछ फ्लेक्सिबिलिटी एक्सरसाइज भी है, कुछ रेस्पिरेटरी एक्सरसाइज भी है, जिससे हम हमारे फेफड़ों को, हमारे श्वसन तंत्र को स्ट्रॉन्ग, मजबूत बना सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं ओमकार कैसे किया जाता है। ओमकार में क्या करना है, हम ओम का उच्चारण करना है। ओम जो है वो 3 अक्षरों से बनता है, अ, उ और म। अ का उच्चारण हम हमारे नाभि से करते हैं, उ जो है वो कंठ से निकलता है, और म जो है वो निकलता कंठ से है लेकिन बाहर की तरफ नॉस्ट्रिल के थ्रू बाहर निकलता है, जो आधा म बोलना है, जिसका कनेक्शन हमारे नर्वस सिस्टम के साथ में है। तो जब हम अ, उ और म का उच्चारण करते हैं तब हम हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम, हमारी एंडोक्राइन थायराइड पैराथायराइड ग्लैंड्स, हमारी रेस्पिरेटरी सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम और नर्वस सिस्टम, इन सारी सिस्टम को एक साथ जोड़ देते हैं। तो इन सारी सिस्टम की एफिशिएंसी में बढ़ोतरी होता है। ओमकार जागृति देता है, एक ऊर्जा देता है।
मैम ने केवल 3 राउंड किए हैं, लेकिन हमें कम से कम 21 राउंड करना है। अब जब हमने देखा कि ओमकार करते हैं तो एक ओम बोलने में कितना समय लगता है, मुश्किल से 10 से 15 सेकंड। तो समझो कि 1 मिनट में कितना ओमकार कर सकते हैं, 4। 21 राउंड ओमकार करने में कितना समय लगेगा, हार्डली 5 मिनट। तो इतना समय तो हम हमारे लिए निकाल ही सकते हैं। देखिए, ओमकार शुरुआत में 5 मिनट कीजिए, दिन में 3 बार, दिन में 4 बार कर सकते हैं। सुबह कीजिए, दोपहर को कीजिए, शाम को कीजिए और रात को सोने से पहले कर लीजिए। खाली पेट ओमकार करना है। धीरे धीरे उसके आवर्तन बढ़ाते जाएंगे, 5 मिनट से 7 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट। 20 मिनट दिन में 4 बार कीजिए। आपको हर रोज़ कम से कम आधे घंटे जितना ज़्यादा ऑक्सीजन का फ़ायदा आपके शरीर को मिलेगा। अब ओमकार के बाद का जो प्राणायाम है उसका नाम है उज्जयी प्राणायाम। उज्जयी प्राणायाम, जैसे कि हमने बताया, इसको विक्टोरियल ब्रेथ भी कहा जाता है, क्योंकि इस प्राणायाम से हम हमारे सांस के ऊपर, प्राण के ऊपर विजय प्राप्त करते हैं। जब हम इस प्राणायाम का अभ्यास करते हैं तो हमारा जो गला है, यहाँ से समंदर के वेव्स की तरह, ओशियंस की वेव्स की तरह साउंड प्रोड्यूस होता है। इसलिए इसको ओशियंस ब्रेथ भी कहा जाता है। कुछ बहुत लंबी चौड़ी साउंड प्रोड्यूस नहीं होने वाली है, ऐसी आवाज़ आएगी जो केवल आपको सुनाई देगी। ध्यान क्या रखना है, हमारे गले में एक ग्लोटिस नाम का एक लीड जैसा स्ट्रक्चर है। देखिए, जो ग्लोटिस जो है वो काम क्या करता है, ग्लोटिस जो है वो हमारी श्वसन नली और अन्न नली के बीच में काम करता हुआ एक लीड जैसा स्ट्रक्चर, एक ढक्कन जैसा स्ट्रक्चर, एक वाल्व है। काम क्या करता है, जब हम खाना खाते हैं तो उस खाने को श्वसन मार्ग में जाने से रोकता है, और जब हम सांस लेते हैं उस सांस को अन्न नली में जाने से रोकता है। तो जब हम उज्जयी प्राणायाम का अभ्यास करते हैं तो हम हमारे ग्लोटिस की एफिशिएंसी में बढ़ोतरी करते हैं, ग्लोटिस की कार्य क्षमता में वृद्धि होती है। धीरे धीरे हम उज्जयी प्राणायाम का नियमितता से अभ्यास करते हैं तो दम, अस्थमा जैसी बीमारियों से धीरे धीरे हम मुक्त हो जाते हैं। अब कैसे करते हैं एक बार देखें, मैम हमें दिखाएंगे, ध्यान से सुने, बहुत ज़्यादा लंबी आवाज़ नहीं आएगी। जैसे बारिश के मौसम में क्या होता है, खिड़की दरवाजे तो बंद है, बाहर आंधी तूफान चल रहे हैं, तब उस खिड़की की जो साइड की स्लिट है उसमें से जो पवन अंदर आता है, ऐसी आवाज़ हमारे गले के अंदर से निकलेगी। रिलैक्स। इस प्रकार उज्जयी के नियमित अभ्यास करना है। जैसे जैसे आपका मुहावरा बनता जाएगा उसके बाद आप उसके एडवांस प्राणायाम के ऊपर भी जा सकते हैं। कपालभाति जो स्लो इनहेलेशन है और फास्ट एक्सर्शन, धीरे धीरे सांस को लेना है और फोर्सफुली धक्का मारते हुए सांस को बाहर की ओर छोड़ देना है। कपालभाति जो है वो भी हमारे फेफड़ों का और हमारी ब्रोंकियल ट्यूब की सफाई करता है। कपालभाति जो है वो एक थोड़ा सा एडवांस प्राणायाम है। उज्जयी प्राणायाम में जैसे जैसे आपका मुहावरा बनता जाएगा उसके बाद में आप कपालभाति का भी अभ्यास कर सकते हैं। कपालभाति का अर्थ क्या होता है, कपाल का अर्थ है हमारा फोरहेड और भाति का अर्थ शाइनिंग, चमकना। कैसे चमकेगा, तो कपालभाति जो है वो एक क्रिया है। योग विद्या के अंदर 6 शरीर की शुद्धिकरण की कुल 6 क्रियाएं बताई गई, जिसको षट क्रिया कहते हैं। नेति, दौति, बस्ती, नौली, त्राटक और कपालभाति। क्योंकि ये क्रिया है लेकिन श्वसन क्रिया है, इसके लिए हम इसका अभ्यास प्राणायाम के साथ करते हैं। बहुत सिंपल सा प्राणायाम में क्या करना है, धीरे धीरे सांस को लेना है, फोर्सफुली धक्का मारते हुए सांस को बाहर की ओर छोड़ना। सांस को फोर्स से धक्का मारते हुए बाहर की तरफ छोड़ो। 1 2 3 4 कुछ राउंड करेंगे। क्या होगा, आपके फेफड़े आपकी श्वसन नलिका की सफाई कर देता है। देखिए कैसे करते हैं, हम करेंगे स्लोली। इनहेल एक्सेल, inhale exhale, inhale exhale, inhale exhale, inhale exhale. Stop deeply, inhale, slowly exhale. ये हो गया कपालभाति। अब इसी प्रक्रिया के यदि हम फास्ट करते हैं, फास्ट इनहेलेशन और फास्ट एक्सहेलेशन, जैसे बेलो होता है, दमन होता है। दमन देखा है, जो लुहार होता है, ब्लैक स्मिथ, जो हवा फूंकता है बैलों से, ठीक उसी तरह हमें भी हमारे नाभि को अंदर बार करना है, धक्का मारते हुए फोर्सफुली सांस को बाहर छोड़ना है। फर्स्ट इनहेलेशन है, फास्ट एक्सहेलेशन है। आपका पूरा ध्यान केवल सांस को छोड़ने में लगाइए, सांस तो ऑटोमेटिकली आपके भीतर प्रवेश कर लेगी। देखिए, इस प्राणायाम में खास ध्यान क्या रखेंगे,
हमारे फेस को एकदम रिलैक्स रखेंगे, जैसे कि मैम करते हैं। फेस को रिलैक्स रखते हुए हम भस्त्रिका का अभ्यास करेंगे। यहाँ पर किसी भी प्रकार की झुर्रियाँ नहीं बनाएंगे, नो रिंकल्स, नहीं तो धीरे धीरे वो रिंकल्स फिर परमानेंट हो जाएगी। हमको तो यंग रहना है भाई, हमको जल्दी जल्दी थोड़ी ना बूढ़ा होना है। तो यंग रहने के लिए क्या करेंगे, फेस के ऊपर किसी भी प्रकार का एक्स्ट्रा एक्सप्रेशंस या स्ट्रेस नहीं लाएंगे, एकदम रिलैक्स होकर के भस्त्रिका का अभ्यास करेंगे। कैसे करना है देखिए एक बार, मैम कराएंगे। इसमें मैं कुछ नहीं बोलूँगा, मैम अपने आप भस्त्रिका प्राणायाम का अभ्यास करेंगे, मैम कुछ बताएंगे। अब मैम के फेस के ऊपर की प्रसन्नता देखो भाई, कितना रिलैक्स होकर के कर रहे हैं। केवल नाभि मूवमेंट है, सांस को बाहर छोड़ते जा रही है। कम से कम 100 राउंड, 100 काउंट्स पहले राउंड में करो, रिलैक्स। अब भस्त्रिका के बाद में भी हम लोग चिन लॉक करके सांस को अंदर की तरफ रोक सकते हैं। जैसे भस्त्रिका का आपका एक राउंड कंप्लीट होता है 100 काउंट्स का, उसके बाद में चिन को चेस्ट से टच करें, दाढ़ी को छाती से लगाए, सांस को अंदर की तरफ रोक के रखें। फिर कुछ पल रोकने के बाद 5 सेकंड 10 सेकंड्स रोकने के बाद बहुत धीरे से दाढ़ी को अपने ऊपर उठा लीजिए, चिन लॉक जो है उसको रिलीज कर दीजिए। फिर से सेकंड राउंड कर सकते हैं, उसके बाद में थर्ड राउंड कर सकते हैं। 100 के 3 राउंड से शुरुआत करो, दिन में 3 बार करो, सुबह करो, दोपहर करो, शाम को करो। यही 100 के 3 राउंड जो हम करते हैं तो 300 हो गया। इसी प्रकार से 300 के 3 राउंड करेंगे, 900 सुबह में, 900 दोपहर और 900 शाम को, तो केवल 1.5 से 2 महीने के अंदर आपकी जो एक्स्ट्रा फैट है ना, जो एक्स्ट्रा वजन बढ़ा हुआ है, वो कम से कम 6 से 8 किलो कम हो जाएगा। ये पढ़ी पढ़ाई बातें नहीं है, ये हमारा खुद का अनुभव है। बहुत लोगों को हमने देखा है, बहुत लोगों को अपने शरीर को शेप में लाते हुए देखा है, केवल भस्त्रिका के अभ्यास से। लेकिन ध्यान रहे, यदि अस्थमा चरम सीमा में है, सीवियर कंडीशन में है, तो कपालभाति और भस्त्रिका नहीं करेंगे, केवल ओमकार और उज्जयी का अभ्यास करें। और भी प्राणायाम कर सकते हैं, लेकिन उज्जयी प्राणायाम बहुत ज़्यादा फायदा पहुंचाएगा। शुरुआती तबक्का है या आपका अस्थमा जा रहा है, उस वक्त आप कपालभाति और भस्त्रिका कर सकते हैं। तो ये कुछ प्राणायाम हो गए। अब कुछ आसन देखें, ऐसे आसन जो हमारे चेस्ट को एक्सपांड करता है, वो सारे आसन हमें अस्थमा में फायदा पहुंचाएगा, क्योंकि हमारा जो श्वसन तंत्र, हमारे लंग्स है, उसके एफिशिएंसी में बढ़ोतरी करेंगे। सबसे पहले सूर्य नमस्कार, द सन सैल्यूटेशन। एक्सरसाइज कर लें पहले। बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, रेस्पिरेटरी एक्सरसाइज भी कर सकते हैं। मैं खड़ा हो जाता हूँ आपके, हाँ, ठीक, मैं बीच में आ जाऊँ। हाँ। देखिए, कुछ रेस्पिरेटरी एक्सरसाइज भी कर सकते हैं हम लोग। कैसे करना है, आप चाहे तो वज्रासन में बैठ सकते हैं या पद्मासन में भी बैठ सकते हैं। फिर बहुत धीरे से दोनों हाथ को आपके शरीर के बाजू में लेकर के आइए। अब सांस लेते हुए दोनों हाथ को मस्तक के ऊपर लेकर के जाइए, ऊपर की तरफ देखिए। सांस लेते हुए ऊपर आना है, दोनों हाथ की हथेली को मिलाना है। अब हथेली को प्रेस कीजिए, दोनों हथेली को आमने सामने दबाइए, सांस छोड़ते हुए नीचे आना है। ध्यान रहे, केवल हाथ को नीचे लाना है, नज़र आपके सामने की तरफ रहेगी, नज़र नहीं नीचे झुकाएंगे। फिर से एक बार सांस लेते हुए दोनों हाथ ऊपर, हथेली को दबाए, प्रेस करें, सांस छोड़ते हुए बहुत धीरे से, वेरी स्लोली कम बैक। लास्ट टाइम करेंगे, दोनों हाथ एक साथ ऊपर, हथेली को प्रेस करें, सांस छोड़ते हुए आए नीचे और रिलैक्स करें। ये रेस्पिरेटरी एक्सरसाइज है, इससे भी हमारे लंग्स मजबूत होते हैं। चलो, अब इसके बाद में सूर्य नमस्कार देखें। मैम सूर्य नमस्कार करें, आइए देखिए सूर्य नमस्कार कैसे किया जाता है। सबसे पहले तो हमें ताड़ासन में खड़े रहना है। ताड़ासन, हम खड़े रहकर जितने भी आसन करते हैं उसमें रिलैक्सेशन पोस्चर है ताड़ासन। दोनों पैर को साथ में रखना है, पैर के अंगूठे को पैर की एड़ी को साथ में रखना है, दोनों हाथ की हथेली जो है वो थाइस के बाजू में, आंखें बंद रखते हुए रिलैक्स करना है। तो ये हमारा बेसिक स्टैंडिंग पोस्चर हो गया। अब सूर्य नमस्कार का पहला स्टेप, एक नॉर्मल ब्रीदिंग, नमस्कार मुद्रा। सांस लेते हुए दोनों हाथ आगे, हाथ को कान तक लेके जाए और जाए पीछे। सांस छोड़ते हुए कमर के आखिरी बोन से आगे की तरफ झुकेंगे, दोनों हाथ की हथेली पैर के पंजे के बाजू में, मस्तक को लगाए घुटने से, पैर का घुटना एकदम सीधा, घुटना नहीं मोड़ेंगे। सांस लेते हुए लेफ्ट लेग पीछे, अश्व संचालन। सांस और रोकते हुए राइट लेग पीछे, दंडासन।
सांस छोड़ते हुए घुटना नीचे, डायरेक्ट छाती नीचे और आपका कपाल नीचे, हिप्स अप, साष्टांग नमस्कार। सांस लेते हुए पहले अपने मस्तक को उठाओ, छाती को उठाओ, नाभि तक आए ऊपर, दोनों हाथ कोने में से आधे मुड़े हुए अपने शरीर के पास ऊपर की तरफ देखना है, भुजंगासन द कोब्रा पोज। सांस छोड़ते हुए हिप्स अप, द माउंटेन पोस्चर, पर्वतासन। सांस लेते हुए राइट लेग फ्रंट, सांस छोड़ते हुए राइट फुट फ्रंट, मस्तक को लगाए घुटने से। सांस लेते हुए नीचे से नमस्कार मुद्रा बनाए, आए ऊपर, थोड़ा सा पीछे की तरफ झुकेंगे। सांस छोड़ते हुए नमस्कार मुद्रा, रिलीज। ये हमारा एक राउंड हुआ। 2 राउंड ये हमने लेफ्ट लेग से किया। ठीक उसी तरह यदि हम राइट लेग से भी करेंगे, लेफ्ट एंड राइट मिलकर के एक सूर्य नमस्कार होगा। ऐसे कम से कम 21 राउंड तो हमें करना ही है। शुरुआत में नहीं होगा कोई बात नहीं, 5 राउंड तो होगा। 5 सूर्य नमस्कार कीजिए, 10 सूर्य नमस्कार कीजिए, धीरे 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 बढ़ाते जाइए। जब हम सूर्य नमस्कार करते हैं तो हमारे लंग्स जो है वो और एक्सपांड होते हैं, हमारे फेफड़े फूलते हैं, तो अधिक मात्रा में प्राणवायु, ऑक्सीजन शरीर के भीतर जाता है, तो हमारे ब्लड सेल्स को सारे ऑक्सीजन की प्राप्ति होती है। देखिए कैसे करना है। एक नॉर्मल ब्रीदिंग नमस्कार मुद्रा। सांस लेते हुए दोनों हाथ आगे, हाथ को कान तक लेके जाए और जाए पीछे, ध्यान रहे। राइट लेग से करेंगे। सांस छोड़ते हुए कमर के आखिरी बोन से आगे की तरफ झुके, दोनों हाथ की हथेली को पैर के पंजे के बाजू में। अब सांस लेते हुए अपने राइट लेग को मैक्सिमम पीछे लेके जाइए। राइट पैर का घुटना जमीन के ऊपर है, नजर सामने की तरफ है, अश्व संचालन। सांस रोकते हुए लेफ्ट लेग पीछे, सांस छोड़ते हुए घुटना नीचे, डायरेक्ट छाती नीचे, आपका कपाल नीचे, हिप्स अप। सांस लेते हुए मस्तक को उठाए, नाभि तक आए ऊपर, हाथ कोने में से आधे मुड़े हुए शरीर के पास ऊपर की तरफ देखे, कोबरा पोज करे, पैर अंगूठे उंगलियों के सपोर्ट के ऊपर। सांस छोड़ते हुए अपने हिप्स को उठाए, पर्वतासन। सांस लेते हुए लेफ्ट लेग का पंजा दोनों हाथ की हथेली के बीच में। सांस छोड़ते हुए राइट का पंजा भी आके लेके आइए। अब पैर का घुटना सीधा है, मस्तक फिर से एक बार घुटने के ऊपर लगाना है। बहुत धीरे से सांस लेते हुए आए ऊपर, थोड़ा सा पीछे की तरफ झुकेंगे। सांस छोड़ते हुए नमस्कार मुद्रा, रिलीज। ये हमारा एक सूर्य नमस्कार हुआ, 2 राउंड। अब सूर्य नमस्कार के बाद का जो आसन है, जो हमें ज़्यादा फायदा पहुंचाता है, उसका नाम है मत्स्यासन। मत्स्यासन 3 वेरिएशन में किया जा सकते हैं। एक पद्मासन में भी किया जा सकता है, वज्रासन में भी किया जा सकता है। यदि पद्मासन नहीं लगता है, वज्रासन भी नहीं लगता है, तो आप लेट करके सिंपल वाला पोस्चर भी कर सकते हैं। आए सुनीता मैम हमें पद्मासन में दिखाएंगे किस तरह से लोटस में मत्स्यासन या फिश पोज कैसे किया जा सकता है। पहले आपको सीधा बैठना है, फिर अपने राइट लेग को लेफ्ट थाई के ऊपर लेकर आना है। लेफ्ट को पैर से मुड़िए, लेफ्ट पैर को मुड़िए और राइट थाई के ऊपर लेकर के आइए। फिर दोनों हाथ का एल शेप बनाएं, हिप्स के पीछे लेके जाएं, राइट एल्बो डाउन और लेफ्ट एल्बो डाउन और अपने स्थान में सीधे लेट जाइए। कोशिश करें आपके घुटने न उठे। फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी होगी तो आपके घुटने जमीन के ऊपर ही रहेंगे। शुरुआत में ऐसा हो सकता है कि आपके घुटने थोड़े से हवा में ऊपर उठ जाएंगे, कोई बात नहीं, धीरे धीरे जैसे जैसे नियमितता से योगाभ्यास करेंगे आपके घुटने भी मैम की तरह नीचे जमीन के ऊपर रहेंगे। अब सांस लेते हुए दोनों हाथ की हथेली कान के बाजू में, आपकी उंगलियां जो है वो आपके शोल्डर्स की तरफ रहेगी। अब हाथों के ऊपर प्रेशर दें, अपने चेस्ट को उठाना है, शोल्डर्स को उठाना है और मस्तक को पीछे की तरफ टर्न करना है। आपका जो मस्तक का जो क्राउन पार्ट है उसको जमीन से लगाना है। फिर दोनों हाथ से दोनों पैर के अंगूठे पकड़ लेने हैं। अंगूठे पकड़ने के बाद उसको खींचो और आपके हाथ की कोने को जमीन से लगाना है। ये हो गया आर्च। ये जो आर्च है वो आपके बैक को भी स्ट्रॉन्ग करता है। यदि आपको लोअर बैक पेन है, मिडल बैक पेन यानी हंश पेन है या सर्वाइकल पेन है, मत्स्यासन का अभ्यास आपको बहुत फायदा पहुंचाता है। साथ ही साथ हमारी चेस्ट को एक्सपांड कर रहा है, हमारे लंग्स को एक्सपांड कर रहा है, तो हमारे श्वसन तंत्र को भी जागृत बनाता है। कुछ पल रुके, कम से कम 85 सेकंड्स। जैसे जैसे अभ्यास बढ़ता जाएगा उस 85 सेकंड्स को आप 2 मिनट, 3 मिनट, 4 मिनट तक भी कर सकते हैं। वापस कैसे आएंगे? जैसे गए थे ठीक उसी तरह से वापस आना है। बहुत धीरे से दोनों हाथ की हथेली को कान के बाजू में लेकर के आए। देखिए उंगलियां शोल्डर की तरफ, हाथ के सपोर्ट से मस्तक को उठा के सीधा करेंगे। बहुत धीरे से हाथ को छोड़ दें।
और हाथ के सपोर्ट से उठ करके बैठ जाए। बैठने के बाद पद्मासन खोलना है। लेटे लेटे पद्मासन नहीं खोलेंगे, नो शॉर्टकट्स। जैसे गए थे ठीक उसी तरह से वापस आएंगे। ये हो गया मत्स्यासन, द फिश पोज। एक और आसन है जो हमें बहुत फ़ायदा पहुंचाता है, उसका नाम है भुजंग आसन, द कोबरा पोज। उसके लिए क्या करना है, तो हमें हमारे पेट के बल लेट जाना है। भुजंगासन के लिए दोनों पैर साथ में रखने हैं। दोनों पैर के पंजे सांप की पूंछ की तरफ पीछे की तरफ लेटा के रखने हैं। दोनों हाथ के हथेली छाती के बाजू में। आपका कपाल जो है फोरहेड वो जमीन के ऊपर। बहुत धीरे से दोनों हाथ के थोड़ा सा प्रेशर दे, हल्का सा प्रेशर। सांस लेते हुए मस्तक को उठाए, छाती को उठाए, आपकी नाभि तक आपको ऊपर आना है। आपके जो थाइस है वो जमीन के ऊपर ही रहेंगे, थाइस को नहीं उठाना है, केवल ऊपर की तरफ देखना है। भुजंगासन एक सर्प के समान आपके शरीर का आकार हो जाएगा। बहुत धीरे से सांस छोड़ते हुए वापस आना और हाथ को ढीला छोड़ देना है। देखिए, पेट के बल हम जो आसन करते हैं उसका रिलैक्सेशन पोस्चर है मकरासन। जैसे कि मैम अभी मकरासन में विश्राम कर रहे हैं। दो पैर के बीच कंफर्टेबल डिस्टेंस 1.5 फीट का डिस्टेंस है। पैर की एड़ी अंदर की तरफ है, पैर का पंजा बाहर की तरफ है। दोनों पैर की एड़ी जमीन से टच होकर के रही। मस्तक लेफ्ट हैंड साइड रख सकते हैं, राइट हैंड साइड भी रख सकते हैं। कुछ पल विश्राम करने के बाद एक और आसन करें, धनुरासन, द बो पोज। ये भी हमारे चेस्ट को एक्सपांड करता है। कैसे करना है, तो फिर से एक बार दोनों पैर को साथ में लेकर के आए भाई। अब दोनों हाथ की हथेली आपके थाइस के बाजू में लेकर के आ जाइए। अब दोनों पैर को घुटने में से फोल्ड करके अपने हिप्स के ऊपर लेकर आइए। दोनों हाथ से दोनों पैर के एंकल को पकड़ लीजिए। इतना कर लिया, आपका कपाल जमीन के ऊपर है। अब सांस लेते हुए दोनों पैर को ऊपर उठाइए, आपकी थाइस को हवा में ले लीजिए। सांस छोड़ते हुए मस्तक को उठाए, आए ऊपर। हो गया एक बो के समान आकार। आपकी बॉडी का शेप एक धनुष्य के समान, एक धनुर के समान हो गया, धनुष्य के समान। बहुत फायदा पहुंचाता है। ये हमारे शरीर में से आर्थराइटिस को भी दूर भगाता है। यदि इसका नियमितता से अभ्यास करेंगे तो कभी भी आपको आर्थराइटिस नहीं हो सकता। बहुत मजबूत आसन है, शरीर के सारे जॉइंट्स को स्ट्रांग बनाता है। बहुत धीरे से वापस आएंगे। वापस आने के बाद पैर छोड़ देना है, हाथ छोड़ देना है और अपने स्थान में लेफ्ट हैंड साइड टर्न होते हुए अपने स्थान में सीधे बैठ जाना है। तो आज हमने कुछ प्राणायाम देखे, कुछ आसन देखे, सूर्य नमस्कार सीखा, मत्स्यासन, भुजंगासन, धनुरासन, शवासन भी बहुत फायदा पहुंचाएगा। नियमितता से करेंगे आप एक नवजीवन प्राप्त कर सकते हैं। नए जीवन की प्राप्ति होगी। ध्यान रहे, आपका जीवन न सिर्फ आपके लिए, आपके परिवार के लिए, इस समाज के लिए और राष्ट्र के लिए भी बेहद उपयोगी है। उसका ख्याल करें, उसकी केयर करें। थैंक यू। नमस्ते। नमस्ते।